तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी दवा की जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इसके स्प्रे से फल अच्छे आते हैं। इसे बनाने के लिए एक खाली 100 केजी का ड्रम लेना है। इसमें 15 केजी नीम के पत्ते तथा 15 केजी आंकड़े के पत्ते को काट कर डालना है। वह 4-5 दिन का ताज़ा गोबर 10 केजी लेना है और 10 केजी गौमूत्र तथा 3 केजी गुड़, एक तांबे की छड़। इसको अंदर 40 केजी पानी डालें। वह इसे 10 दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इसे दिन में 1-2 बार हिलाएं। इसकी तैयार होने के बाद आप इसे किसी भी सब्जी या पौधे पर स्प्रे कर सकते हैं।